नमस्कार, मैं सोनू कुमार हेल्थ रेट में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी सुरक्षित होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं एक ऐसे रोग के बारे में जो प्रत्येक मौसम में किसी न किसी को कभी न कभी ये समस्या हो जाती है। उस रोग के नाम के बारे में जानेंगे। रोग का नाम है काली खांसी। काली खांसी होती कैसे है, आइए पहले इसके बारे में जानेंगे। काली खांसी बोर्डेटेला पर्टुसिस नामक एक प्रकार के बैक्टीरिया के कारण होती है। जब कोई इससे संक्रमित व्यक्ति खांसता या छींकता है तो रोगाणु से भरी छोटी बूंदें हवा में फैल जाती है और आसपास मौजूद किसी भी व्यक्ति के फेफड़े में चली जाती है, जिससे खांसी की समस्या उत्पन्न हो जाती है। जब भी काली खांसी की समस्या अगर बनती है तो उसके उपचार के लिए कौन सी दवा लेनी चाहिए, आइए इसके उपचार के बारे में जानते हैं। एक कॉम्पोजिशन है एजिथ्रोमाइसिन 250 मिलीग्राम और 500 मिलीग्राम। ये टैबलेट फॉर्म में आता है। इसको लेने की विधि 1 गुने 1 बार यानी एक बार ही लेनी है। दूसरा है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोक्लोराइड क्लोरफेनिरामिन मैलेट कफ सिरप। ये कफ सिरप के रूप में आता है, जो 5 ml 3 बार लेनी है। लेने के बाद पानी आधा घंटा तक नहीं पीना है। तीसरा है मल्टीविटामिन एंड मल्टी मिनरल्स कैप्सूल। ये कैप्सूल के रूप में आता है, जो सिर्फ रात में एक टाइम लेनी है। और चौथी विधि है जो आप अपने घर पे आसानी से कर सकते हैं। गर्म पानी में थोड़ा नमक की मात्रा मिलाकर दिन में 3 बार गरारे करना चाहिए। तो जब भी काली खांसी की समस्या अगर हो तो घबराए नहीं। ये दवा का सेवन करके अपने खांसी को आप जल्द से जल्द ठीक कर सकते हैं और स्वस्थ हो सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये उपाय लाभदायक सिद्ध हो। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले उपचार के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।